नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ कि आप बहुत ही अच्छे होंगे। आज हम आप लोगों के बीच बैक्सन हेम्योपैथी कफ एड प्लस लेकर आए हैं। यह कफ सिरप ड्राई कफ में काफ़ी इफ़ेक्टिव है, एलर्जेटिक कफ में भी ये काफ़ी इफ़ेक्टिव है। या किसी टाइप का खांसी हो, आप इसमें इसे यूज कर सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन कफ सिरप है। अगर खांसी से गले में दर्द हो, घड़घड़ाहट हो, बेचैनी हो, तो ये सब में आप इसे दे सकते हैं। खांसते खांसते वॉमिटिंग हो जाना, यह सब में यह काफ़ी इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। आइए कॉम्पोजिशन पे हम लोग बात करते हैं। इसमें तो काफ़ी मेडिसिन है, आइए हम शॉर्ट में कुछ कुछ बता देते हैं। जैसे कि पल्साटिला है, रोमैक्स है, जेस्टेशिया है, इफ्काक है, एस्फोंजिया है, एस्टिक्टा पाल है, बेलाडोना है, ब्रानिया है, कोकस कैक्टस है, ड्रोसेरा है, रोटन डी फोलिया है, इफिड्रा है, पीपर है, जिंगेवर है, सैनेगा है, ओशिमम है, बेल्सम है, टोलुटेनम है, अल्कोहल और कलर है। तो आइए हम लोग इसके कुछ इम्पोर्टेंट मेडिसिन के बारे में आपको बताते हैं। जैसे कि रोमैक्स हो गया, ड्रोसेरा हो गया, ब्रानिया हो गया, ये सब ड्राई कफ में काफ़ी इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। उसके बाद इफिकाक है। इफिकाक जो खांसते खांसते वोमिटिंग हो जाता है, उसके लिए काफ़ी अच्छी मेडिसिन है। नेक्स्ट आपका ओशिमम सैंक्टम है, जो तुलसी से बनी हुई मेडिसिन है, या इम्यूनिटी पावर को बढ़ाने में काफ़ी इफ़ेक्टिव है और ये खांसी में भी काफ़ी अच्छी वर्क करती है। आइए हम डोजेज के बारे में बताते हैं। एडल्ट के लिए 15 ml 1 टेबल स्पूनफुल एवरी 3 to 4 आवर्स, और चिल्ड्रन के लिए 5 ml 1 टीस्पूनफुल एवरी 3 to 4 आवर्स इसे यूज करें। या मेडिसिन डायरेक्ट भी ले सकते हैं, या थोड़ी वार्म वाटर के साथ भी मिला के आप इसे ले सकते हैं। दोस्तों, आप इसे एक बार यूज कर ज़रूर देखें। आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। धन्यवाद।